नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम टू उर्मिला देसी किचन। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं बना रही हूँ चाय का मसाला, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 1 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच लौंग, 1 चम्मच काली मिर्च, अब मैं यहाँ पे लूँगी 6 से 7 दालचीनी के टुकड़े, अब यहाँ पे लेती हूँ 1 चम्मच के लगभग इलायची, यहाँ पे मैंने लिया है 2 टुकड़ा सौंठ का यानी ड्राई जिंजर, और अब मैं यहाँ पे लेती हूँ तुलसी जी की पत्तियाँ। आजकल तुलसी तो हर घरों में होती है, इसको मैंने अच्छे से धूप में सुखा लिया है, अब वो भी मैं यहाँ पे ले लूँगी। तो बस सबसे पहले हम सौंठ को कूट लेते हैं। तो देखिए, क्योंकि ये बहुत हार्ड रहती है तो ये सब मसालों के साथ पीसना थोड़ा मुश्किल रहता है, इसलिए इसको पहले कूट लें। ऐसे थोड़ा सा और कूट लेते हैं इसको। यहाँ पे फ्रेंड्स, सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं और सर्दियों में हमारी बहुत चाय बनती है, क्योंकि चाय के बिना तो ठंड में गुजारा ही नहीं होता। इसलिए आप ये चाय का मसाला बना के रख लीजिए, क्योंकि ये फ़ायदा तो करता ही है, साथ ही साथ शरीर में गर्माहट भी बना के रखेगा, क्योंकि इसमें जो सारे मसाले हैं वो हमारी इम्यूनिटी को भी काफ़ी मजबूत रखेगा। तुलसी की जो पत्तियां हैं वो सर्दी, जुखाम और बुखार के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है और बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा है। आप चाहें तो उनके दूध में 1 चुटकी डाल दीजिए या उनको चाय बना के दीजिए सर्दियों में, ये उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो बस इसको 1 से 2 मिनट भून लेते हैं। तो 1 से 2 मिनट हो गए हैं यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे डाल दूंगी सौंठ, आप चम्मच के हिसाब से देखोगे तो मैंने 1 बड़ा चम्मच, यहाँ पे सारी सामग्री 1 बड़ा चम्मच लिया है। आप मेजरमेंट बिल्कुल बराबर रखिए यहाँ पे। तो बस इसको निकालते हैं प्लेट में। अब मैंने यहाँ पे लिया है मिक्सी का जार और मसाले को पीस लेते हैं। तो अब यहाँ पे डाल देते हैं तुलसी की पत्तियाँ। तो पीस लेती हूँ मसाले को। तो यहाँ पे मसाले को मैंने अच्छे से पीस लिया है। तो इसको मैं निकालूंगी अभी यहाँ पे एक कटोरी में। आज मैं बना रही थी सुबह चाय और देखा तो मसाला हमारा बिल्कुल ख़त्म है, तो मैं बना रही थी चाय का मसाला, इसलिए मैंने सोचा ये वीडियो मैं आपके साथ भी शेयर करूं, क्योंकि चाय के मसाले के बिना तो गुजारा ही नहीं होता है। आप इसको एक साथ बना के रखिए डब्बे में और महीनों भर चाय की चुस्कियों के मज़े लीजिए। ये सर्दी में आपको काफ़ी फ़ायदा करेगा। बस आपको इतना ही डालना है चाय में, आप ज़्यादा मत डालिए, क्योंकि हमारी जो लौंग और काली मिर्च है वो काफ़ी गर्म रहती है। तो बस आपको 1 चुटकी डालना है यहाँ पे। देखिए, मेरी बन रही है मॉर्निंग की चाय और अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा मसाला और सुबह सुबह चाय का मज़ा लेते हैं।
मसाले को आप लास्ट में डालिए चाय के बनने के बाद। तो बस 1-2 उबाल आने दीजिए और हमारी मसाला चाय बनके बिल्कुल तैयार है। अगर आप एक बार ये चाय बनाएंगे तो होटल की चाय पीना तो सही में भूल ही जाएंगे। तो बस अब निकालते हैं इसको कप में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो हमारी गर्मा गर्म मसाला चाय बनके तैयार है। थैंक यू।